हे व्हाट्सअप गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में शेखर टेक। हम लोग अभी बात करेंगे कि किस तरह हम अपने पीसी में जो रिकॉर्डिंग करते हैं उसमें जो नॉइस आते हैं उसको रिमूव कैसे करना है। तो विदाउट इंस्टॉलिंग तो गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को जाना है कंट्रोल पैनल में। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको हार्डवेयर एंड साउंड करके मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे साउंड पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे ऐसे 4 टैब है, उसमें रिकॉर्डिंग है, उस पर क्लिक करने के बाद आपका जो डिफ़ॉल्ट डिवाइस जो है उसके माइक्रोफोन पे डबल क्लिक करना है। देन इस टाइप का कुछ आएगा डायलॉग बॉक्स। देन यहाँ पे भी 4 टैब है, तो इसमें लेवल पे जाना है। तो 8 पे मेन है गाइस। यहाँ पे आप ध्यान रखें कि ये जो माइक्रोफोन बूस्ट है वो 10 पे मैक्सिमम हो, क्योंकि अगर जैसे अभी अगर मैं 0 पे रखता हूँ तो अभी मेरा वॉइस विदाउट नॉइस आ रहा है। तो जैसे ही मैं इसको थोड़ा बढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा नॉइस आ रहा होगा। एंड जैसे मैं इसको 30 करता हूँ तो कुछ ज़्यादा ही वाइब्रेशन के साथ कुछ ज़्यादा ही नॉइस करता है, जो कि फ़ैन होते हैं अपने पीसी के, उसको भी रिकॉर्ड कर लेता है। तो ध्यान रखना है कि ये एकदम 0 पे हो, या फिर आप चाहो तो 10 पे रख सकते हो। ओके, देन ओके करना है। देन तब आप देख सकते हो, अगर तब भी आपका ठीक नहीं होता है, साउंड पे नॉइस आते हैं, तो सेम करना है। तो यहाँ पे लेबल्स की जगह उसके बगल में जो एडवांस है उस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको ये वाला सिलेक्शन के लिए मिलेगा। तो ये जो चारों हैं, आपको एक टाइप का एक्सपेरिमेंट इस पर कभी क्लिक करके ओके करके अप्लाई करके देखना होगा, तो किसमें अच्छी क्वालिटी आ रही है। तो मेरे लिए तो डिफ़ॉल्ट है ये, एंड ये अभी मेरे पीसी के हिसाब से ठीक है। तो आपको अगर तब भी ठीक नहीं होता है उसको करने के बाद, तो आप इस पर जा सकते हो एंड सब पे एक बार क्लिक करके अप्लाई करके देख सकते हो। ओके, तो वीडियो अगर पसंद आए यार, लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।